राम राम जी। सुमन विद किचन में आपका स्वागत है। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो इस समय ठंड बहुत पड़ रही है, तो हमने कुछ इंतज़ाम किया ठंड के लिए, क्योंकि खांसी जुकाम आजकल बच्चों को बूढ़ों को बना रहता है। तो उसके लिए हम ये अदरक और सोंठ इसको बना रहे हैं। देखिए, ये हमारा गुड़ है, 50 ग्राम के ऊपर है। तो हम इसको ऐसे इसमें डाल देते हैं, थोड़ा सा पानी। अब इसको पिघलने दीजिए। ये मेरी 50 ग्राम अदरक है। ये लगभग 50 ग्राम अदरक है। हम इसको इसमें चॉप कर लेंगे। तो इसको धीमे धीमे आंच पे ही पकाइए, गुड़ ज़्यादा तेज़ मत करिए। ये अदरक है, हमने चॉप कर ली है, इसमें पूरी डाल देंगे ये हम। तो ये एक औषधि तैयार हो रही है। इसको आप लगातार 5-6 दिन रात में बच्चों को बूढ़ों को इसको खिलाइए। ज़्यादा नहीं, 1-1 चम्मच। ये मैं सिर्फ 2 दिन के लिए बनाती हूँ। मेरे पिताजी हैं तो उन्होंने 5 दिन दी, उनकी खांसी जुकाम सब सही हो गया। इसलिए आप लोग भी इसका सेवन करिए। और इसको धीमी धीमी आंच में बनाना है। अब हम इसको तैयार करते हैं अभी, आप देखते रहिए। तो आजकल ठंड में बच्चों को बूढ़ों को और हम लोगों को भी सभी को खांसी की दिक्कत हो जाती है, बलगम जम जाता है। तो इसका सेवन करिए, डेली करिए, आराम मिलेगा इससे। ये औषधि है, इसको बस 2-2 दिन के लिए बना के रखिए और इसका इस्तेमाल करिए और सभी को दीजिए। ये पक्का ठीक हो जाएगा इससे। देखिए, ये अदरक इसी में पक जाती है ऐसे ही करने से, और फिर ये चाटने में भी मज़ा आता है इसको खाने में। डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसको खाइए और अपनी तबीयत सब लोग ठीक रखिए। और हमें कमेंट में करके ज़रूर बताइए कि ये कैसा लगा आपको। धन्यवाद जी। बस ये इतना काफ़ी है 1 लोगों के लिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।